तो आपको जो है जनरली स्लीपर कैबिन के लिए 1-1.5 लाख रुपए ज़्यादा का देना पड़ता है, लेकिन अभी आपको वही फीचर आपको डे कैबिन में मिल गया, तो उस वजह से आपको उतने ज़्यादा पैसे भी नहीं देने पड़ेंगे। उतने सेम प्राइस में आपको स्लीपर बर्थ भी आ जाता है और साथ ही साथ डे कैबिन भी आ जाता है। नमस्कार, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। मेरा नाम है अनमोल, आप देख रहे हैं व्लॉगर्स डुओ। तो आज जो हमारे साथ गाड़ी है वो है महिंद्रा फ्यूरियो 12। इस गाड़ी की मैं क्या बात कर लूँ, सबसे बढ़िया जो है इसका लुक दिया गया है। इसका जो लुक डिज़ाइन किया है वो है पिनिनफरीना कंपनी ने, इटालियन डिज़ाइन है। साथ ही साथ इस गाड़ी का जो लुक है इतना ज़्यादा एरोडायनामिकली बनाया गया है कि गाड़ी देखने में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है। और इस गाड़ी में फ़ीचर्स की आप गिनती ही छोड़ दो। साथ ही साथ जो है महिंद्रा ने इसकी में R&D इतना ज़्यादा किया हुआ है। अब मैं सबसे पहले इसकी लुक की बात कर लूँ तो इसके लुक में आपको जगह जगह पे जो है छोटे छोटे पार्ट देखने को मिलेंगे। उसको हम चाइल्ड पार्ट बोलते हैं। चाइल्ड पार्ट मतलब क्या रहता है, अगर समझ लीजिए या मान लीजिए कोई यहाँ ये वाले हिस्से पे अगर स्क्रैच आता है या डेंट आता है या टूट जाता है किसी कारणवश, तो सिर्फ ये वाला हिस्सा ही बदला जाएगा, ना कि पूरे कैबिन का सामने का जो पैनल है वो बदला जाएगा। अगर हेडलाइट का ये वाला टुकड़ा टूटता है तो सिर्फ ये वाला टुकड़ा बदला जाएगा, ना कि पूरी हेडलाइट का जो चेंबर है वो बदला जाएगा। इससे क्या होता है ना, इससे आपका जो जेब पे उतना ज़्यादा खर्चा नहीं आता मेंटेनेंस का। और साथ ही साथ जो है ये जो पार्ट्स है सारे के सारे पार्ट्स इकोनॉमिकल है। महिंद्रा ने डिज़ाइन किया है, महिंद्रा का इन हाउस फैक्ट्री है, वहीं पे डिज़ाइन हुआ है। और इस गाड़ी के लुक को इन्हांस करने के लिए जगह जगह पे आपको क्रोम एलिमेंट देखने को मिलेगा, विच इज़ अ वेरी नाइस थिंग। ये जो है ये पहले कार में आता था लेकिन अभी ट्रक में भी आने लग गया है, तो आप सोच लीजिए कि इसके लुक में कितनी ज़्यादा मेहनत की है। पर्सनली मुझे जो है अब तक का सबसे बढ़िया ट्रक लगा है देखने में। इसका लुक बहुत ही अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा शानदार है और बहुत ही ज़्यादा मस्क्यूलर सा लुक है। अब इस गाड़ी का जो है नीचे में जो है आपको बम्पर जो है बहुत बढ़िया दिया गया है। यहाँ पे आपको जाली भी बहुत बढ़िया तरीके से दी गई है। इससे क्या होगा कि जो आपका एयर वेंट्स है वो हवा अच्छे से पास होंगी। और साथ ही साथ जो है यहाँ पे आती है महिंद्रा की बैजिंग और ठीक उसके नीचे में आती है हेडलाइट। ये जो है इंडिकेटर है और ये रहा इसका हाई बीम और ये रहा इसका लो बीम। और फिर उसके नीचे में आता है ये कॉर्नरिंग वाला फॉग लैम्प। जनरली गाड़ी में सादे वाले फॉग लैम्प आते हैं, लेकिन ये जो है कॉर्नरिंग वाला फॉग लैम्प है। कॉर्नरिंग वाला फॉग लैम्प मतलब यहाँ से लेकर तो इतनी रोशनी जो है ये सिर्फ अकेला फॉग लैम्प दे देंगे, हेडलाइट की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपका जो है छोटा मोटा रन करना है या मतलब आसपास में गाड़ी पार्किंग करनी है तो आपको ये वाले लाइट से ही काम हो जाएगा, ये लाइट लगाने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं। अब मैं इसके बम्पर की बात करूँ, लोअर बम्पर की, तो ये जो है ये मेटल में दिया गया है, 3M की टेप है और बहुत बढ़िया क्वालिटी में दिया गया है, ऊंचाई पे रखा गया है। और ये रहा इसका टोइंग हुक। और सबसे बढ़िया बात इस गाड़ी में आपको एंटी रोल बार भी देखने को मिलेगा सामने में। इससे जो है 95% तक जो है रोलिंग स्टेबिलिटी वो कंट्रोल हो जाती है। और इसका जो इंजन है, मतलब जो रेडिएटर वाटर बॉडी है, वो गाड़ी के फ्रंट लुक से 1.5 फीट की दूरी पे रखी गई है। उसका रीज़न ये है कि गाड़ी का अगर कभी एक्सीडेंट हो जाता है, फ्रंटल इम्पैक्ट हो जाता है, तो इसकी वाटर बॉडी ना डैमेज हो और इसका रेडिएटर वगैरह जो है थोड़ा सेफ रहे, ताकि गाड़ी जो है पास के सर्विस सेंटर तक पहुंच सके। और अब मैं इस गाड़ी के सामने के लुक में बात कर ही रहा हूँ, तो जो ऊपर में लाइट आते हैं हाई माउंट लाइट वो नहीं कि आपको ऊपर में नहीं मिलेंगे, वो बाजू में दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि जो है इससे आपको ऊपर में लाइट खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप ऊपर में कैरियर लगा सकते हो। और इसमें जो है आपको कैरियर कैरियर माउंट करने के लिए आपको बोल्ट दिए गए हैं। अब आपको इन फ्यूचर में आपको छेद या फिर वेल्डिंग कराने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। महिंद्रा ने बहुत ज़्यादा जो है इस गाड़ी पे रिसर्च किया है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट किया है, उस हिसाब से इसको गाड़ी को बनाया है। फ्यूरियो की जितनी भी सीरीज़ है, सारी सीरीज़ का जो लुक है ना एकदम ज़्यादा इनहेंस है। और पर्सनली जो है मेरा फेवरेट गाड़ी है, क्योंकि मुझे इसका लुक बहुत ही अच्छा लगा है। और इसका कलर टोन और ये जो हेडलाइट्स है ये सारा का सारा मैच कर रहा है। ऑब्वियसली पिनिनफरीना ने कैबिन डिज़ाइन किया है, तो वह है बहुत ही ज़्यादा अलग लेवल पे जो है इसका डिज़ाइन है। अब मैं गाड़ी के साइड लुक की बात कर रहा हूँ, तो सबसे पहली चीज़ जो आप नोटिस करोगे, इसका जो कैबिन है वो थोड़ा जो है रेक एंगल जो इसका बढ़ाया गया है, वजह से जो है इसमें नहीं कि आपके कैबिन जो है 5 डिग्री कूलर रहेगा। क्यों? महिंद्रा क्लेम करता है इसमें आपको एसी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कैबिन जो है बहुत ज़्यादा चिल रहेगा, ठंडा रहेगा, क्योंकि इसका रेक एंगल जो है सामने से बढ़ाया गया है। और अब मैं बात कर लूँ साइड लुक में, तो सबसे पहले जो आप देखोगे ये इसके साइड मिरर में जो है आपको एक वाइड एंगल मिरर मिलेगा और एक नॉर्मल मिरर मिलेगा। जनरली जो ये मिरर है ना छोटे रहते, पतले रहते, लेकिन महिंद्रा ने इतना ज़्यादा अच्छे तरीके से सोचा है कि ये वाला जो मिरर है बहुत बड़ा है और ये वाला जो मिरर है उसका जो ये है विड्थ वो भी बहुत ज़्यादा बड़ी है।
और फिर उसके बाद में यहाँ पे आके बात कर लूँ हैंडल की, तो ये हैंडल जो है पूरा कार लाइक हैंडल है, इसमें आप क्रोम भी चढ़ा सकते हो और ये हैंडल को जस्ट आपको प्रेस करना है और ये हैंडल ओपन हो जाएगा। मैं कैबिन के ऊपर बाद में आता हूँ, पहले आपको पूरा चेसी का रिव्यू दिखाता हूँ, ठीक है। और फिर ये रहा इसका इंडिकेटर, यहीं पे प्लेस किया गया इंडिकेटर। और सामने में जो टायर साइज़ आ रहा है वो है 825 बाय R20 का जो है इसमें टायर आ रहा है, MRF के तरफ का आने वाला टायर है। और इसमें जो टायर की जो ये है डिज़ाइन बहुत बढ़िया तरीके से दी गई है, MRF की तरफ से बहुत बढ़िया टायर लगाया है महिंद्रा ने। और ये रहा इसका फ्लीट गार्ड का जो है फ़िल्टर, इसमें जो फ़िल्टर है वो है बहुत बढ़िया क्वालिटी का फ़िल्टर, आपको आसानी होगी खोलने के लिए। यहीं पे आपको 2 लैच दिए गए हैं, आप इसको फ़िल्टर को निकाल के आसानी से साफ़ कर सकते हो। इसी के ऊपर में जो है आपको स्नॉर्कल मिल जाता है, बहुत बढ़िया तरीके से प्लेस किया है, बहुत बड़ा स्नॉर्कल है। एयर स्नॉर्कल जितना ज़्यादा बड़ा रहेगा उतनी ज़्यादा उसको आसानी होगी इंजन को सांस लेने में, मतलब जो एयर है ना, एयर इनटेक वो लेने में, ठीक है। अब मैं बात कर लूँ इसकी इंजन की। इस गाड़ी में आ रहा है इंजन MDI टेक 4 सिलेंडर BS6 विथ EGR प्लस SCR टेक्नोलॉजी वाला इंजन, जो कि 140 bhp की पावर प्रोड्यूस करता है और 525 न्यूटन मीटर का टॉर्क। अब ये जो गाड़ी है इसका इंजन जो है बहुत अच्छा है, बहुत ज़्यादा रिफाइनमेंट है और बहुत ज़्यादा स्मूथ है। इसके साथ साथ आपको 6 स्पीड का ओवरड्राइव गियर वाला जो है सिंक्रोमेश गियर बॉक्स मिलता है, जो कि वो भी बहुत अच्छा है। और इस गाड़ी में जो डीजल टैंक है वो है 190 लीटर का, और साथ ही साथ जो है इस गाड़ी में आपको 160 लीटर का जो डीजल टैंक है वो ऑप्शनल है। और ये रहा इसका 18 लीटर का डेफ टैंक। डेफ टैंक की जो कॉस्ट है वो भी बहुत कम है, इसका डेफ कंजप्शन है वो भी बहुत कम है। इस गाड़ी में जो है आफ्टर ट्रीटमेंट एग्जॉस्ट के लिए आपको 4 फिल्टर मिलते हैं, जिसका नाम है DOC, DPF और फिर बाद में SCR और ASC वाला जो फ़िल्टर है वो है। 2 फिल्टर सामने की तरफ प्लेस किए गए और 2 फिल्टर जो है पीछे की तरफ प्लेस किए गए। इससे क्या होगा, इससे जो इनका आफ्टर ट्रीटमेंट की जो गैस है वो एक लाइन में फ्लो होंगी, ऐसा महिंद्रा का कहना है, महिंद्रा ने क्लेम किया है। और इसका जो आफ्टर ट्रीटमेंट एग्जॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेट रखने की कोशिश की है महिंद्रा ने, जिससे क्या होगा ना, आपका जो सूट फॉर्मेशन है वो थोड़ा कम होगा। इस वजह से जो आपका डेफ का जो कंजप्शन है वो थोड़ा कम होगा, महिंद्रा ने क्लेम किया है। इस गाड़ी में दिल्ली जाला कंपनी की तरफ से आता है, तो उसका आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। 5 mm की थिकनेस वाली जो है इसमें चेसी आती है, जगह जगह पे रिवेट जॉइंट्स के साथ साथ आपको जो ये जोखा दिया गया है बहुत अच्छी क्वालिटी में, बहुत हेवी काम जो है महिंद्रा की तरफ से हुआ है। और अब मैं इसकी बात करूँ लिफ स्प्रिंग्स की, तो इसका जो लिफ स्प्रिंग्स का जो है कोई भी टेरेन में चलाओ, कोई भी लोड कंडीशन में चलाओ, इसमें कभी प्रॉब्लम नहीं आएंगी। और साथ ही साथ जो है इसकी जो कमानी है बहुत अच्छी क्वालिटी में दी गई है महिंद्रा की तरफ से, आपको ग्रीसिंग पॉइंट भी मिल जाता है और आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेना पड़ेगा। और इसमें जो रियर एक्सल आता है वो है डेना का हेवी ड्यूटी वाला रियर एक्सल। डेना का जो रियर एक्सल है उसकी रिलायबिलिटी बहुत ज़्यादा मानी जाती है बाहर के देशों में, तो इसीलिए जो है महिंद्रा ने भी आपको डेना का एक्सल दिया है। इसका जो मतलब रिलायबिलिटी अच्छा है और साथ ही साथ जो इसका रिस्पॉन्स भी अच्छा है पहाड़ों में। इसमें जो है स्टेपनी यहीं पे प्लेस की गई है और स्टेपनी ओपन करने के लिए वहाँ से स्लॉट दिया गया है, वाला जो स्लॉट है यहाँ से आपकी स्टेपनी ओपन हो जाएंगी। और ये रहा पीछे की कमानी, बहुत बढ़िया कमानी दी गई है महिंद्रा की तरफ से, बहुत बढ़िया गाड़ी बनाया महिंद्रा ने। और ये रहा इसका टूल बॉक्स मिलता है और ये रही इसकी प्रेशर टंकी, यहाँ पे आपको एक प्रेशर टंकी मिलेंगी और ये जो है यहाँ पे आपको एक और प्रेशर टंकी मिलती है। इस गाड़ी में जो क्लच लग के आ रहा है वो है 362 mm का क्लच, बड़ा क्लच है, अच्छे क्वालिटी का क्लच है। और साथ ही साथ जो इसका गियर बॉक्स जो है वो केबल शिफ्टिंग मैकेनिज्म के साथ आ रहा है, तो आपको गियर शिफ्ट करने में आपको कभी तकलीफ नहीं होगी, बहुत स्मूथली गियर शिफ्ट हो जाएगा, बहुत आराम से जो है इसमें गियर शिफ्टिंग हो जाएंगी। ये रहा इसका फ्यूल पंप और ये रहा इसकी एक 12 वोल्ट की बैटरी पावर सप्लाई, इसमें 12 वोल्ट का जो है करंट सप्लाई है। और साथ ही साथ जो है यहाँ पे आपको जो कूलेंट का रिजर्वायर मिल जाता है। और ये रहा इसका कैबिन ओपन करने का मैकेनिज़्म और इसके ठीक अंदर में आपको इंजन देखने को मिलेगा, बहुत बढ़िया तरीके से काम किया गया है। और ये खासकर जो रेड कलर की जो टेपिंग है बहुत अच्छी लगती है और इंजन का जो माउंट है और सारी चीज़ जो है बहुत बढ़िया तरीके से दी है। ये रही इसकी कॉमन रेल, हाई प्रेशर कॉमन रेल है इस गाड़ी में। जनरली जो है वो थोड़ी सी कम प्रेशर वाली रहती है, उसकी वजह से जो है आपका जो फ्यूल का जो प्रेशर है, मतलब जो डीजल का प्रेशर है इंजेक्टर में थोड़ा कम जाता है, लेकिन इसमें हाई प्रेशर वाली जो है कॉमन रेल लगी है, जिस वजह से इसके इंजेक्टर में जो है बहुत अच्छा प्रेशर जाता है, जिस वजह से इसमें माइलेज अच्छा मिलता है और साथ ही साथ पावर जो है और टॉर्क जो है वो थोड़ा रिफाइंड करके मिलता है। अभी मैं आपको इस गाड़ी का कैबिन अंदर से दिखाता हूँ कि कैबिन में कितने सारे फीचर्स मिलते हैं आपको। कुछ इस तरीके से जो है इस गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील है, 4 स्पोक स्टीयरिंग व्हील है महिंद्रा के एंड से। हॉर्न की प्लेसमेंट भी आपको यहीं पे मिल जाती है, बहुत बढ़िया ग्रिप है,
पकड़ने में भी अच्छा लगता है, इसकी जो ग्रिप लेवल है बहुत अच्छे है। अब मैं इस गाड़ी का इंस्ट्रूमेंट पैनल दिखाता हूँ आपको चालू करके। कुछ इस तरीके से जो इसका इंस्ट्रूमेंट पैनल दिया गया है। लेफ्ट साइड में आपको टैकोमीटर मिलता है और राइट साइड में आपको स्पीडोमीटर मिलता है और बीच में 2 MID है। अभी मैं गाड़ी चालू करके दिखाता हूँ, आप इसकी इंजन नॉइज़, वाइब्रेशन और ये सारी चीज़ें आप चेक करना। बहुत ही ज़्यादा सुपर साइलेंट इंजन है इस गाड़ी का और बहुत अच्छा लगता है। ऐसा उसकी जो नॉइज़ है ना वो बहुत प्यारी नॉइज़ है, ऐसा भी नहीं कि आपको इरिटेट करेंगी, बहुत बढ़िया नॉइज़ है। और ये रहा इसका प्रेशर कितने बार है वो बता रहा है, 6 बार के ऊपर है। 10 बार वाला जो इसमें प्रेशर सिस्टम आता है, मतलब अगर गाड़ी समझ लीजिए 10 मीटर पे रुकने वाली है तो वो 10 बार वाला अगर प्रेशर सिस्टम है तो वो 8 बार पे ही रुक जाएंगी, मतलब जो उसका डिस्टेंस जो है ना वो थोड़ा कम हो जाएगा। सेफ्टी फीचर है महिंद्रा की तरफ से आने वाला। और ये रहा इसका डेफ टैंक, डेफ कितना भरा है वो। और ये रहा इसका स्पीडोमीटर और ये रहा इसका टैकोमीटर, बीच में रही इसकी MID और ये रहा इसका फ्यूल लेवल कितना है और ये रहा इसका इंजन टेम्परेचर कितना है। ठीक है, अब इसका जो MID है वो समझने में भी बहुत आसान है। देखिए आपको यहाँ पे सिलेक्ट की बटन दिख रही है, अभी मैं वो दबाता हूँ, लेकिन पहले आप ये देख लीजिए, ये गियर है N, मतलब कौन से गियर में गाड़ी वो। अब मैं जैसे ही फर्स्ट गियर लगाऊंगा तो इसमें दिख जाएगा, जैसे ही क्लच छोड़ूंगा तो फर्स्ट गियर लग गया करके। ठीक है, और फिर इसके नीचे में आता है ट्रिप 1 कितना चला है, एवरेज स्पीड कितनी है, ट्रिप में फ्यूल कितना गया है, ऐसा ही आता है। इसमें मेन मेन्यू वगैरह का सेटिंग, ट्रिप इन्फो वगैरह आप मतलब सेट कर सकते हो। ये रहा इसका MID। ठीक है, अब मैं बात कर लूँ इसकी ब्लोअर वेंट की। इसमें कुल 8 ब्लोअर वेंट आते हैं, विच इज़ अ वेरी नाइस थिंग। बाकी के कैबिन के मुकाबले ये जो कैबिन है वो 5 डिग्री तक के ज़्यादा कूलिंग प्रोवाइड करता है। मैंने आपको जो पहले बताया था इसका जो रेक एंगल है वो बहुत ज़्यादा आगे है, 5 डिग्री का जो आगे है। तो अभी आप देख रहे हो, अभी 2 बजे की धूप में भी आपकी जो धूप है वो यहाँ पे आई रहती है डैशबोर्ड पे, लेकिन ये धूप यहाँ पे नहीं आके बाहर जा रही है, मतलब अंदर में नहीं आ रही इन शॉर्ट। इस वजह से जो इसका जो कैबिन है वो ज़्यादा कूलिंग करता है। और इसका जो है ये ब्लोअर इतना ज़्यादा सुपर साइलेंट जो है ये ब्लोअर है। अभी मैं इसकी मैक्स स्पीड करके दिखा रहा हूँ, अभी आप नोटिस करना कितनी आवाज़ आ रही है इसमें। और ये ब्लोअर इतना ज़्यादा साइलेंट है और साथ ही साथ इसमें कूलिंग भी जो है वो बहुत अच्छी होती है। ये ब्लोअर इतना ज़्यादा बढ़िया तरीके से दिया गया है, 1 2 3 4 5 और 6, 2 ब्लोअर जो है यहाँ पे दिए गए अंदर में इंटरनल में। 8 ब्लोअर वाला सिस्टम है इसमें, तो आपको AC लगाने की उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उतनी ज़्यादा ज़रूरत फील नहीं होगी। ये इसका जो ब्लोअर है वो बहुत ज़्यादा चिलिंग प्रोवाइड कर देता है। अब मैं बात कर लूँ इसकी ब्लोअर के कंट्रोल की, तो वो ब्लोअर का कंट्रोल यहीं पे दिया गया है। महिंद्रा की तरफ से आने वाला ब्लोअर बहुत बढ़िया क्वालिटी का है। ये रहा इसका मैनुअल रीजनरेशन ऑन करने का बटन और ये रहा इसके 2 स्विचेस, हेवी और लाइट। अब समझ लीजिए आपकी कोई खड़ी चढ़ाई पे गाड़ी चल रही है, आपको फुल पावर होना तो आप ये हेवी का बटन दबा दीजिए, जिससे कि जो है ये 140 HP की पावर प्रोड्यूस करेंगे इनमें। और जैसे कि आप अभी खाली रोड पे चला रहे हो, प्लेन रोड पे चला रहे हो, हाईवे टू हाईवे, तो आपको ज़्यादा माइलेज चाहिए तो आप लाइट के बटन दबा के 110 हॉर्स पावर जो है उसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये रही इसकी मैनुअल रीजनरेशन ऑन करने की बटन और ये जो बटन है इसकी एग्जॉस्ट ब्रेक की बटन है और ये रहा इसका चारों इंडिकेटर ऑन करने की बटन। अब ये जो आपको एरिया दिख रहा है इस पे अभी से जो आप इस गाड़ी में डैशबोर्ड पे भी आप पैर रख सकते हो। को पैसेंजर का जो कंफर्ट है उसका भी ध्यान रखा गया है। को पैसेंजर के कंफर्ट की बात कर ही रहा हूँ तो इसमें को पैसेंजर की जो सीट है वो आगे पीछे हो सकती है, आप देख रहे हो ये आगे पीछे हो सकती है। इसका जो एंगल है वो भी चेंज हो सकता है, सीट का जो इंक्लाइन है वो भी चेंज कर सकते हो। एंड सेकंड थिंग, ये जो है ये पूरा वॉक थ्रू कैबिन है। वॉक थ्रू कैबिन मतलब आप ड्राइवर साइड से तो सीधा सीधा को पैसेंजर की सीट तक आराम से जा सकते हो, आपको इतनी ज़्यादा जगह दी गई है। और ये जो स्टीयरिंग है वो टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक एडजस्टेबल भी है। ये रहा इसका स्टीयरिंग एडजस्ट करने का लैच, इसको नीचे खींचना है और आप स्टीयरिंग को ऊपर कर सकते हो, नीचे कर सकते हो, आगे कर सकते हो, पीछे कर सकते हो। बहुत अच्छी चीज़ दी गई है महिंद्रा की तरफ से। और इसमें सबसे ज़्यादा बढ़िया बात जो ड्राइवर लोगों को अच्छी लगती है उसके बारे में अभी मैं बता दूं तो ये रहा इसका गियर बॉक्स, 6 स्पीड गियर बॉक्स है और जो 6वां गियर है ये इसका ओवरड्राइव गियर है। ठीक है, अब ये सामने में जो आपको 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिलेगा और इसके ऊपर में आपको सनवाइज़र मिलता है, बहुत बड़ा सनवाइज़र है। और इसमें जो है आपको वार्निंग दी गई है मैनुअल रीजनरेशन ऑन ऑफ करने की बटन, और यहाँ पे भी आपको एक और सनवाइज़र मिलता है। ठीक है, और ये रहा इसका कैबिन लाइट, ऑफ, डोर और ऑन। ठीक है, और साथ ही साथ जो यहाँ पे थोड़ी बहुत स्पेस है जगह सामान रखने के लिए, और वहाँ पे भी आपको थोड़ी बहुत स्पेस मिल जाती है सामान रखने के लिए। और ये रहा इसका मैनुअल रीजनरेशन ऑफ करने का बटन। इस गाड़ी का जो कैबिन डिज़ाइन किया गया है बहुत ज़्यादा रिसर्च और डेवलपमेंट से डिज़ाइन किया गया है। तो महिंद्रा ने ये सोचा है कि गाड़ी जब ब्रेकर से या फिर कोई भी दचके से जाएंगी
तो ड्राइवर का जो सर है वो जनरली कैबिन को लग जाएगा, इसलिए जो है इन्होंने बहुत ज़्यादा जो है हेडरूम दिया है। कोई भी ड्राइवर गाड़ी अगर चलाएगा इस गाड़ी को तो उसका सर जो है कैबिन से नहीं टकराएगा, इसका इन्होंने बहुत ज़्यादा ध्यान रखा है। ठीक है, ये जो सीट है ड्राइवर की और को पैसेंजर की सीट, ये 4 वे एडजस्टेबल है और साथ ही साथ जो है ये सीट इतनी बढ़िया क्वालिटी में दी गई है कि आप अगर गाड़ी चला के थक गए होंगे तो जो ड्राइवर है वो सो भी सकता है, इतनी ज़्यादा बढ़िया सीट दी गई है। और इसकी जो सीट है ना, यहाँ से लेके तो ड्राइवर तक आपको कोई तकलीफ नहीं होगी, उसका महिंद्रा ने बहुत ध्यान रखा है। गियर लीवर को भी इन्होंने आगे में रखा है ताकि जो है आपका गियर भी शिफ्टिंग आराम से हो जाए और जो सोने वाला बंदा है उसको भी तकलीफ ना हो। इन्होंने बहुत ज़्यादा ध्यान रखे और बहुत ज़्यादा रिसर्च एंड वर्क करके इन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से कैबिन डिज़ाइन किया है। सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी बात जो है वो रह गई थी, इसमें जो है डे कैबिन में भी आपको स्लीपर बर्थ मिलता है। मैं अभी आपको वो ओपन करके बताता हूँ। इस गाड़ी के स्लीपर बर्थ को एक्सेस करने के लिए आपको दोनों सीट को आगे करना पड़ेगा और फिर उसके बाद रिक्लाइन भी करना पड़ेगा मैक्सिमम। फिर उसके बाद जो इसका स्लीपर बर्थ ऊपर आ सकता है। ये स्लीपर बर्थ को बस आपको ऐसा हुक करके टंगाना है और छोड़ देना है दोनों तरफ से। जैसे ही आपने स्लीपर बर्थ जो है लगा दिया तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे आप सो भी सकते हो, विच इज़ अ वेरी नाइस थिंग। अभी तक के किसी ने भी ये सोचा नहीं था कि डे कैबिन में भी हम स्लीपर बर्थ प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन महिंद्रा ने सोचा। महिंद्रा की तरफ से पहला इनिशिएटिव है, पहली बार जो है मार्केट में आया है कि डे कैबिन में भी आपको स्लीपर के मज़े मिलेंगे। तो आपको जो है जनरली स्लीपर कैबिन के लिए 1-1.5 लाख रुपए ज़्यादा कर देना पड़ता है, लेकिन अभी आपको वही फीचर आपको डे कैबिन में मिल गया तो उस वजह से आपको उतने ज़्यादा पैसे भी नहीं देने पड़ेंगे। उतने सेम प्राइस में आपको स्लीपर बर्थ भी आ जाता है और साथ ही साथ डे कैबिन भी आ जाता है। तो जैसे ही आपने इसका स्लीपर बर्थ लगा दिया, ठीक है, तो इसमें एक और चीज़ का एड ऑन ये है कि खड़ी गाड़ी में महिंद्रा क्लेम करता है 2 जन सो सकते हैं और चलती गाड़ी में जो 1 जन आराम कर सकता है। ठीक है, तो खड़ी गाड़ी में 2 जन कैसे सो सकते हैं मैं वो दिखा देता हूँ आपको। जैसे आपने स्लीपर बर्थ लगा लिया तो उसके बाद नहीं कि आप ये हेडरेस्ट को निकाल सकते हो, सिर्फ ये बटन दबा के आप दोनों हेडरेस्ट को निकाल लेना। ठीक है, को पैसेंजर और ड्राइवर वाली सीट का। एंड देन उसके बाद जो इस सीट को जो रिक्लाइन करना है जस्ट आपको कुछ इस तरीके से, ये दोनों सीट को जैसे ही आप रिक्लाइन कर दोगे तो यहाँ पे 1 जन सो सकता है। ठीक है, उसके लिए भी अच्छा हो गया और यहाँ पे 1 और जन सो सकता है। तो खड़ी गाड़ी में जो है आप 2 जन सो सकते हैं बिना स्लीपर बर्थ में पैसा डाले। मतलब आपको स्लीपर बर्थ जो आपको खरीदने की जरूरत पड़ती थी तो वो खरीदने की जरूरत आपको इस गाड़ी में पड़ेगी नहीं। ये महिंद्रा का पेटेंट वाला जो है डिजाइन है, तो ये अदर कंपनी जो इस डिजाइन को देख के भी जो है कॉपी कर नहीं सकती क्योंकि ये महिंद्रा का पेटेंट वाला डिजाइन है। तो अगर आपको ये गाड़ी परचेस करनी होंगी तो आप अगस्ता मोटर में कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं इनका नंबर डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा। वाड़ी से 5 किलोमीटर आगे में है और साथ ही साथ जो है ये बढ़िया तरीके से फाइनेंस और आपको गाड़ी भी जल्दी डिलीवर कर देंगे। ये जो गाड़ी है हम एक्सपीरियंस करने के लिए आए हैं शैलेश बॉडी वर्क्स। ये गाड़ी जो है चेसी मॉडल में आती है, तो इन्होंने जो है मतलब जो ओनर है गाड़ी के, उन्होंने इसको कंटेनर बनाने का डिसीजन लिया है। तो कंटेनर बनाने के लिए शैलेश बॉडी वर्क्स में आए हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें उनके साथ जो महिंद्रा की फ्यूरियो या फिर फ्यूरियो की कोई भी सीरीज़ की गाड़ी देख रहे होंगे तो उन्हें ये गाड़ी सजेस्ट करिए, ये वीडियो दिखाइए। और इस गाड़ी में सबसे बढ़िया बात यह है कि महिंद्रा क्लेम करता है इसमें सबसे ज़्यादा माइलेज मिलेगा। अगर माइलेज नहीं मिला तो आप गाड़ी वापस भी कर सकते हो, महिंद्रा ने ऐसा क्लेम किया है। और साथ ही साथ जो है इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं हम किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।